तो आज की इस वीडियो में बात करते हैं इसे हम ऑन करके देख। इसमें बीप की आवाज़ आ रही है और इसकी देखेंगे कितनी बार आ रही है। पहले बीप दिखा दें। दोस्तों इसमें 5 बीप की आवाज़ आती रही और हम इसे बंद करेंगे फिर से और हम इसका चार्ज निकाल के फिर से ऑन करके चलो इसे बंद कर दिया हमने और इसमें 5 बीप की आवाज़ आ रही है। तो देखते हैं इसमें कहाँ से ये आवाज़ आ रही है 5 बीप की। तो सबसे पहले हमें इसकी बैटरी निकालना होगा। बैटरी निकालने के बाद जो भी स्क्रू हैं उसे हम 1 बाय 1 निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम इसकी चेक करेंगे कहाँ से आ रही है 5 बीप और किस जगह से आती है 5 बीप और 5 बीप या 4 बीप 7 बीप भी होता है। तो इसकी अलग अलग कंडीशन होती हैं और बीप जो होती है बीप से ही हमें पता चल जाता है इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो हम देखते हैं लास्ट तक इसमें बने रहिए, कहीं आप मिस नहीं कर दें। तो जिस आपने कहीं भी ज़्यादा वीडियो में काटपीट की तो आपका जो मिस पॉइंट हो जाता है, तो उसकी वजह से आपको पता नहीं चलता इस वीडियो में क्या रीज़न था। और तो आप बने रहिए वीडियो के अंत तक। और देखो हम इसमें इसका जो कीबोर्ड है इसमें लॉक है वो सारे सही से स्क्रू 7 और फीते भी हमने निकाल लिए और निकालने के बाद फिर हम साइड से इसे ओपनर की सहायता या उस निकालेंगे। तो इसका जो 1-2 स्क्रू और रह गया इसे भी निकाल लेंगे। निकालने के बाद फिर हम इसे इस अच्छा करेंगे और ये जिस जगह से हमने डीवीडी राइटर लगाया वहाँ एक अंगूठा रख कर और उसे ऊपर के खींच लेंगे और बकाया ऐसे आराम से सही से निकाल लेंगे। ये निकल चुका है। इसमें थोड़ा स्क्रू लगा था उसमें थोड़ा घुमाने के बाद फिर जो भी स्क्रू था वो खुल गया और हम इसका बैक पैनल हमने निकाल के रख दिया अलग। अब हम देखेंगे कहाँ से आ रही थी 5 बीप के बाद। अच्छा ये सेल था सीमो सेल, तो इसे हमने निकाल लिया। निकालने के बाद देखते हैं हम दूसरा या तो सही था तो ये बिल्कुल डाउन हो चुका और उसी की वजह से ये 5 बीप की आवाज़ दे रहा था। तो हम इसमें हम सेल लगा के दिखाएंगे 5 बीप की आवाज़ अब आएगी या नहीं। तो हम इसको ये हमने डाल दिया और उसका जो बिल्कुल बेकार वाला डाउन इसका जो सेल था उसे हमने निकाल के फेंक दिया और इसकी जो पत्ती है इसे सही से लगा देंगे। और फिर हमें ये एक और पत्ती है इसे सही से इस तरीके से बैठ नहीं पा रही है, तो हमें ये इस तरीके से लगा रहे हैं और इसका कोई आने तो इसका ये बैक पैनल का तो इस जगह की ये पत्ती है तो वहाँ बैठेगी नहीं और हम लगाएंगे तो सही से वहाँ ठीक से रुक नहीं पाएगी। और इस तरीके से हमें रख लेंगे। फिर हम इसे सही से लगाएंगे, इसे पकड़ना ही होगा। पकड़ने के बाद ये इस तरीके से रखेंगे और हम इसे पहले ऊपर उठा के कहीं कोई स्क्रू रखा तो नहीं है, मदरबोर्ड शॉर्ट नहीं हो जाए तो हम इसे झाड़ लेंगे यानी कि खड़ा करके फिर से रखेंगे। अब इसका बैक पैनल लगाएंगे और सही से लगाना होगा कहीं इसका जो फिर से निकल ना जाए पत्ती जो रखी हमने। वो देखो इस तरीके से निकल जाती है तो हमें फिर से
इसे सही से रखना होगा और फिर उसी हिसाब से जैसे पहले हमने पकड़ के रखी थी इसे, फिर उसी स्थिति में हमें रखना होगा और ये इस तरीके से लगाना होगा। और फिर से देखना होगा कहीं कोई स्क्रू है तो नहीं बाहर, तो एक बार ध्यान से देखना होगा फिजिकल, और कोई भी नहीं है तो हम इसे लगा लेंगे बैक पैनल के लिए। और इसकी जो 5 वेव की आवाज़ थी, हमने सीमॉस सेल को चेंज किया और देखते हैं ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं। तो हम इसे ऑन करके देखेंगे और ये सही से बैठ चुका। और जितने भी स्क्रू हैं उन्हें सारे स्क्रू को लगा लेंगे और लगाने के बाद और ये इस तरीके से बैठ चुका है। तो हम इसके जो 1 बाई 1 जितने भी स्क्रू हैं उन्हें लगा लेना होगा। और अगर इस तरीके से इसमें कई एक बीप होते हैं, जैसे 5 बीप, 4 बीप, 7 बीप, और इस तरीके के बीप होते हैं। तो बीप से ही हमें पता चल जाते हैं इसमें किस प्रॉब्लम है, कितने बीप आए तो इसमें इतनी प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। जैसे 5 बीप आए तो इसमें सीमॉस सेल की है, और 7 बीप आए तो बायस या रैम की हो सकती है। और भी और 4 बीप आए तो अलग अलग कंडीशन होती हैं बीपों की। तो हमने इसका जो भी है इसको उसे सारे लगा लिए। अब हम कीबोर्ड का जो फीता है उसे भी सही से लगाना होगा। एक बार हमें इसे क्लीन कर लेना होगा हाथ से या रुई से, थिनर से, टिश्यू पेपर उससे। फिर हमने इसे लगा लिया और इसे हमने इसकी लेग्स थी उसे क्लीन कर लिया था और ये एकदम सही से फिट बैठ गया है। और इसका जो भी स्क्रू है उसे लगा लिए हैं और हम बैटरी को लगाएंगे। ये भी स्क्रू लगा लिए, बैटरी भी लग चुकी है हमारी। अब ये इस तरीके से अब देखेंगे हम इसमें बीप की आवाज़ आ रही या नहीं। तो हम इसमें चार्जर लगाएंगे और चार्जर लगाने के बाद हम इसे ऑन करेंगे। ये ऑन नहीं हुआ, फिर से ऑन करेंगे क्योंकि हमने इसे पूरा खोल रखा था, उसकी वजह से ऑन नहीं हो पाया। देर में होता है और एक दो बार रीस्टार्ट होने के बाद तब होता है। तो ये हो चुका है हमारा ऑन, और यहाँ कोई भी बीप की आवाज़ नहीं आ रही है। और ये हमारा एकदम बिल्कुल सही कंडीशन में हो चुका है, कोई भी बीप की आवाज़ नहीं आ रही थी। और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो मिलते रहेंगे और आपको नई नई वीडियो मिलती रहेंगी।